हे गाइस, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप वन प्लस नॉट CE3 लाइट मोबाइल में आप किस तरीके से रिंगटोन को चेंज कर सकते हो। तो गाइस, रिंगटोन चेंज करना बहुत ही सिंपल है। आपको क्या करना है, सबसे पहले अपने मोबाइल की सेटिंग में जाना है एंड उसके बाद यहाँ पर नीचे की तरफ आएंगे तो यहाँ पर एक ऑप्शन मिल जाएगा साउंड एंड वाइब्रेशन। तो आपको साउंड एंड वाइब्रेशन पे क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद नीचे की तरफ आएंगे तो यहाँ पर ऑप्शन मिल रहा है रिंगटोन। तो आपको सिंपली रिंगटोन पे क्लिक करना है एंड इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर देख पा रहे हो सिम 1 एंड सिम 2 रिंगटोन दिखाई दे रही है। ऊपर यहाँ पर सिम 2 लिखा हुआ है। सिम 1 की रिंगटोन को चेंज करना है तो नीचे इतनी भी रिंगटोन दिखाई दे रही हैं, इन सभी में से जिसको भी आप सेलेक्ट कर दोगे वो रिंगटोन आपकी चेंज हो जाएगी। तो इस तरीके से आप यहाँ पर देख लेना, जो भी आपको अच्छी लगती है उसको सेलेक्ट कर लीजिए और इस तरीके से आप यहाँ पर रिंगटोन को चेंज कर सकते हैं।